ये है मेरा 7,000 रुपए का गेमिंग कीबोर्ड, जिसे बना दिया है मैंने सबसे गंदा कीबोर्ड, क्योंकि मेरे पास है ये सुपर क्लीन। तो देखते हैं ये हमारे कीबोर्ड को साफ कर पाएगा या नहीं। वाह यार, इसने इस पार्ट को तो बिल्कुल नया जैसा कर दिया है। अब बाकी कीबोर्ड को साफ करते हैं। इसने तो मेरे कीबोर्ड को वापस नया जैसा कर दिया है। ये खुद तो बहुत गंदी हो गई है, लेकिन इसने कीबोर्ड बहुत अच्छे से साफ किया है। ऐसे ही कूल वीडियोस के लिए सब्सक्राइब टू टेक एफसी।